हे गाइस, वेलकम टू एक्स्ट्रागान में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कैसे एमएस ऑफिस से एक ओल्ड डॉक्यूमेंट को अच्छे तरह से रिपेयर करके, प्रॉपर तरीके से रिपेयर करके हम कैसे ही एक अच्छा डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, वो भी एमएस ऑफिस के थ्रू। वीडियो काफ़ी छोटी है एंड काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो गाइस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। तो गाइस अभी मेरे पास एक जेपीजी फॉर्मेट में एक इमेज है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी डॉट आ चुके हैं, ये डॉट आ चुके हैं एंड ये दिखने में भी उतने खास नहीं है। एंड यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ काफ़ी सारे जो हैं डैमेज हो चुके हैं दोनों साइड पे एंड डॉट डॉट भी काफ़ी आ चुके हैं। तो गाइस इसे हम एमएस ऑफिस के थ्रू रिपेयर करने वाले हैं। वीडियो काफ़ी छोटी है एंड इसको आप बिना स्किप किए देखिएगा, आपको प्रॉपर समझ में आ जाएगा। एंड हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह से हम इम्पॉर्टेंट वीडियो जो दोस्तों आपके लिए लाते रहते हैं। तो गाइस अभी के अभी चैनल के साथ जुड़ जाइए। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा आज का डॉक्यूमेंट है जिसे हम एमएस ऑफिस के थ्रू रिपेयर करने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले हमें क्या कर लेना है, एमएस ऑफिस 2007 अगर आपके पास कोई अपर वर्जन है तो उसमें भी हो जाएगा, एंड 2007 मेरे पास है अभी फ़िलहाल, तो इसमें भी आप कर सकते हैं। तो गाइस आपको सबसे पहले करना क्या है, यहाँ होम के पास इंसर्ट बटन पर जाना है एंड उसके बाद यहाँ पिक्चर वाले बटन को एक बार क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपका जहाँ पर भी आपका डॉक्यूमेंट हो उसे सेलेक्ट कर लेना है एंड इंसर्ट कर लेना है। तो इंसर्ट करने के बाद दोस्तों इस तरह का कुछ आपको दिखने लगेगा। इसे आपको क्या करना है, यहाँ पर अगर आप यहाँ मूव करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर अगर देखिए तो ये मूव नहीं होगा। तो गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर तो दोस्तों टेक्स्ट रैपिंग को एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ पर थॉट इसको एक बार क्लिक कर लेना है। तो गाइज इसके बाद आप देखिए यहाँ मैं आराम से इसे मूव कर पा रहा हूँ कहीं पर भी। तो गाइज इसे मैं थोड़ा सा अपने A4 साइज़ के अकॉर्डिंग इसे सेट कर लेता हूँ। चलिए ये हमारा A4 साइज़ के अकॉर्डिंग एक बार सेट हो जाएगा, तो उसके बाद हम रिपेयर करना शुरू कर देंगे। तो गाइज़ आपको भी डॉक्यूमेंट को इस तरह से A4 साइज़ में अच्छी तरह से सेट कर लेना है एंड यहाँ पर आपको देख लेना है A4 पेपर पर ये सेट है कि नहीं। तो गाइज़ इसमें अगर आपको कुछ भी फॉर्मेट को टेक्स्ट को एडिट करना है तो यहाँ पर 2 बार क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको फॉर्मेट नज़र आने लगेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ तो दोस्तों यहाँ पर फॉर्मेट शेप, तो यहाँ पर एक बार आपको क्लिक करना है साइड वाले ये छोटे से एरो बटन पर फॉर्मेट शेप में एक बार क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर फॉर्मेट शेप को एक बार क्लिक करते हैं दोस्तों तो ये रीकलर वाले ऑप्शन पर यहाँ पर आपको आ जाना है। रीकलर ऑप्शन आने के बाद कलर मोड्स में ये चौथे नंबर पर दोस्तों है ब्लैक एंड वाइट, तो इसे एक बार क्लिक कर देंगे। तो गाइस इसे एक बार क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखने मिलेगा ये पूरी तरह से दोस्तों बैकग्राउंड को अलग तरह से मूव कर चुका है और इसमें टेक्स्ट काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं, डॉक्यूमेंट जैसा प्रॉपर आपको नज़र आ रहा होगा। तो गाइस अभी भी इसमें छोटे मोटे जो है एडिट करना बचा हुआ है, जैसे कि मैं बताता हूँ ये डॉट डॉट जो दिख रहे हैं दोस्तों इसे हमें क्लियर कर लेना है। तो इसे क्लियर करने के लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों, सबसे पहले तो हमें इंसर्ट पर आएंगे, इंसर्ट पर आने के बाद शेप पर आएंगे। शेप पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर कोई सा भी शेप आपको सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि मैं रेक्टेंगल स्लिप कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसे एक बार ऐसे करके, चाहे तो आप इसे एक एक करके सेलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिएगा ये हट चुका है। तो गाइस इसमें एक तरह का बॉक्स आने लगेगा, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, शेप में आउटलाइन बॉर्डर पर नो आउटलाइन बॉर्डर। तो गाइस यहाँ पर देखिए ये हट चुका है। तो इसी तरह से आप इसे भी एक बार कर लीजिए, सॉरी दोस्तों। तो गाइस इसे भी एक बार आप कर लेना है, फिर से एक बार इंसर्ट पर जाना है, फिर से शेप पर जाना है, कोई सा भी शेप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एक बार ऐसे कर लेंगे। तो गाइस इसे भी नो बॉर्डर कर लेंगे इस तरह से, नो आउटलाइन बॉर्डर, तो इसे यहाँ भी हट जाएगा। फिर से उसी प्रकार करने के लिए हम शेप पर चलते हैं, इसे एक बार में ही हम बड़े तरीके से इसे हटाना चाहेंगे, तो इस तरह से अच्छे से सेट कर लेना। उसके बाद शेप आउटलाइन में नो आउटलाइन एक बार सेलेक्ट कर लेना। तो गाइस आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से हट चुका है। इसे हम बड़े आकार पर एक ही बार में शेप में लाना चाहते हैं। तो गाइस यहाँ से मैं यहाँ तक सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं इसे आउटलाइन बॉर्डर को नो आउटलाइन बॉर्डर कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों ये भी हट चुका है, दोनों तरफ हट चुका है। ये लास्ट बचा हुआ है हमारा। तो फिर से हम इंसर्ट पर चलते हैं एंड कोई सा भी शेप सेलेक्ट कर लेंगे और इसे भी हम प्रॉपर तरीके से हटा देंगे। तो आउटलाइन बॉर्डर नो बॉर्डर। तो गाइस आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से दोस्तों
ये हमारा डॉक्यूमेंट रेडी हो चुका है। इसे आप चाहें तो प्रिंट ले सकते हैं। दिखने में भी काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। ये A4 साइज़ में आपका निकल जाएगा प्रिंट आउट। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिए। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो भी मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। एंड अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइज़ आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। धन्यवाद।